السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہیں اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام ہوں۔ حمد و ثنا کے بعد آج ہم لوگ انشاءاللہ شرم و حیا کی اہمیت اور بے شرمی بے حیائی کے نقصانات اس عنوان کے تحت کچھ باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں حق بات بولنے اور حق بات سننے اور سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ دیکھیے سب سے پہلی بات میں آپ لوگوں کے سامنے یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں، یہ عنوان آج کے ماحول میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے ان واقعات کو لے کر بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ کیا ہو رہا ہے، انشاءاللہ موضوع کے دوران وہ بھی رکھوں گا۔ ان ساری چیزوں کو لے کر انشاءاللہ میں نے کچھ باتیں جو قرآن و سنت کی روشنی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے جمع کیا ہوں۔ اس عنوان کے تحت کچھ ایسی باتیں یا کچھ ایسے الفاظ بھی اگر میری زبان سے نکلیں جو کہ سننے والوں کو سخت لگتی ہیں، لیکن اللہ کے لیے یہ باتیں میں آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے، اللہ کے لیے باتیں صرف اس لیے رکھ رہا ہوں تاکہ یہ ہمارا پیغام، آپ لوگ یہاں بیٹھے ہیں آپ لوگوں تک بھی، اور آپ جتنے سن کر پھر جہاں بھی جائیں گے وہاں تک بھی، اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ جو جا رہا ہے الحمدللہ کئی ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں، ان تک بھی یہ پیغام پہنچے، کم از کم ان واقعات اور ان الفاظ کو سن کر کم از کم مسلمانوں کے اندر حیا آ جائیں، اس لیے میں نے جو ہے نا یہ ترتیب دیا ہوں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ الفاظ پہ نہ جائیں بلکہ آپ میرے پیغام پہ کوشش کریں سمجھنے کی، اصل میں میں پیغام کیا دینا چاہتا ہوں۔ میری ماں بہنوں، سب سے پہلے ہم اس بات کو سمجھیں کہ حیا کہتے کس کو ہے، حیا کیا ہے۔ حیا اس کا مطلب ہوتا ہے شرمندگی، ہاں روکنا، بچانا۔ کس چیز کو روکنا؟ غلط سوچ سے اپنے آپ کو روکنا، غلط ارادے سے اپنے آپ کو بچانا، غلط نیتوں سے، برے اعمال سے اپنے آپ کو کنٹرول کر لینا، اس کو حیا کہتے ہیں، اسے حیا کہتے ہیں۔ برے اعمال، غلط باتیں، گندی باتیں، گندے کام کرنے سے پہلے شرم آ جائے، اسے کہتے ہیں حیا۔ دیکھیے ہمارے دل میں اچھے برے خیالات دونوں بھی آتے ہیں، ہے نا، انسان ہے تو انسان کے دل میں خیالات تو آتے ہیں، اچھے بھی اور برے بھی۔ اب اس خیال کے آنے کے بعد اچھا کرنا ہے یا ہمیں برا کرنا ہے، یہ سکھانے والی چیز اس احساس کا نام حیا ہے۔ کہتے ہیں نا کوئی چیز دیکھتے ہیں اس کے اندر اب ہم کو کیا کرنا ہے، اچھا کرنا ہے یا برا کرنا، جو چیز سکھاتی ہے اسے حیا کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی کہتا ہے کہ ناچو یا کسی کو ناچتے ہوئے دیکھیں، اس وقت حیا بولتی نہیں ناچنا۔ جی
अगर कोई हमारा क्लोज फ्रेंड है, अगर वो कहता है कि नाचो, लेकिन हया जो अंदर से कहती है नहीं भाई मुझे अभी नहीं नाचना है, मुझे इस तरह नहीं करना है, ठीक है ना। इसी तरह क्या है कि हर चीज में दावतों में जाते हैं भाई, बेहयाई क्या कहती है, एक सोच जो दिल में आती है नहीं भाई खूब खा लो, ये करो वो करो, लेकिन हया कहती है नहीं इत्मीनान से खाओ, आराम से खाओ, इस तरह से नहीं, समझ रहे ना। अगर कोई चीज देख रहा है बस स्टैंड पे, अगर कोई लड़की खड़ी है या कोई लड़का खड़ा है उसे देख रहा है, तो हया कहती है नहीं नहीं देखना नहीं देखना, ये जो एहसास होता है ना इस एहसास का नाम हया है, ठीक है ना। इस हया के ताल्लुक से हया अपोजिट वर्ड होता है बेहयाई, शर्म अपोजिट वर्ड होता है बेशर्मी। अल्लाह ताला कुरान में क्या कहते हैं, सबसे पहले हम सूरह आराफ की आयत नंबर 33 अगर निकाल लें, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल इन्नमा हर्रमा रब्बी अल्फवाहिशा मा ज़ुहरा मिन्हा वमा बतना वल इस्मा वल बग़्या बिग़ैरिल हक़्क़ी व अन तुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्तानन व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून। तर्जुमा क्या है इसका, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ नबी कह दीजिए, इन लोगों से कह दीजिए क्या कहना है, अलबत्ता मेरे रब ने सिर्फ हराम किया है उन तमाम फहश बातों को, उन तमाम बेशर्मी बेहयाई वाली बातों को जो ऐलानिया है और जो पोशीदा है, हर वो गुनाह की बात को और नाहक किसी पर जुल्म करने को, और इस बात को कि अल्लाह के साथ किसी ऐसी चीज को शरीक ठहराओ जिसकी अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की। यानी सबसे पहले हुक्म अल्लाह की तरफ से जो आया, हर वो बात हर वो चीज जो बेहयाई वाली है जो बेशर्मी वाली है, चाहे वो ऐलानिया हो यानी सबको दिखा के सबके सामने करने वाला हो, या फिर छुपा के करने वाला हो, कोई नहीं देख रहे हैं, रात के अंधेरे में है, घर के अंदर है, कोई नहीं देख रहा, तो पोशीदा हो या फिर सबके सामने करने वाली हो, कौन सी भी ऐसी चीज जो बेशर्मी वाली है बेहया वाली है, अल्लाह ताला ने उसे क्या है हम लोगों को रोका है सबसे पहले इस आयत में, ठीक है। हया दो तरह का होता है, एक देखिए बेहयाई दो तरह की, एक होता है लोगों के सामने करना, वो कौन करता है इंशाल्लाह मौजू के दौरान मैं रखूंगा, एक होता है छुपा के करना, करते हैं बेहयाई के काम, लेकिन कुछ लोग छुपा के करते हैं कुछ लोग सबके सामने करते हैं, ठीक है। दूसरी आयत सूरह अनाम आयत नंबर 151, अल्लाह ताला फरमाते हैं قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ولا تقولوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون। तर्जुमा क्या है इसका, इस आयत पर भी गौर कीजिए मेरी मां बहनों। देखिए आप कह दीजिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐ नबी आप कह दीजिए आओ मैं तुमको वो चीजें पढ़कर सुनाऊं जिनको तुम्हारे रब ने तुम पर हराम फरमा दिया है, यानी जिनको यानी इनकी मुखालिफत को तुम पर अल्लाह ताला ने हराम कर दिया है। ये जो चीजें अभी अल्लाह ताला बता रहे हैं उनकी अपोजिट उनकी मुखालिफत के काम नहीं करना, क्या है वो चीजें, सबसे पहली चीज अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक मत ठहराओ, समझ रहे ना, अब शरीक करना ये हराम है। फिर इसी तरह अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराओ शरीक मत ठहराओ, और माँ बाप के साथ एहसान करो, अब माँ बाप के साथ एहसान न करना ये हराम है। फिर इसी तरह अपनी औलाद को इफलास के सबब खतल ना करो, अपने बच्चों को पेट के अंदर अबार्शन करके मत मारो, समझ रहे ना, इसके ये अल्लाह का हुक्म है ये हराम है। फिर इसी तरह हम तुमको भी और उनको भी रिज़्क़ देते हैं, उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं और कौन कौन सी चीजें हैं जो हराम है, और बेहयाई के जितने तरीके हैं इनके पास भी मत जाओ, ख्वाह वो ऐलानिया हो या छुपा के हो, जो पोशीदा हो, क्या है
बेहयाई के जितने भी काम, एक नहीं अब इस आयत के अंदर टोटल जितने भी माशरे में बेहयाई के काम हो रहे हैं, बेशर्मी के काम हो रहे हैं, वो तमाम चीजों से अपने आप को रोक के रखो। अब वो छुपा के करने वाली चीजें हो या दिखा के करने वाली, लेकिन किसी के लिए गुंजाइश नहीं है कि ये थोड़ी सी हया है ना, ये छोटा सा गुनाह है ना, ये छोटी सी गलती है ना, इतना भी नहीं कर लिए तो कैसा। उन लोग तो बहुत ज्यादा कर रहे हैं, उनके मुकाबले में तो हमारा क्या है, हम थोड़ा कर लेते, नहीं गुंजाइश नहीं है मुसलमानों के लिए। अल्लाह का हुक्म है, हराम है, बेहयाई के कामों के करीब भी मत जाओ, बेहयाई के जितने तरीके हैं उनके करीब भी मत जाओ, करना तो दूर की बात, बेहयाई उसके करीब भी नहीं जाना, यह अल्लाह ताला का हुक्म है मेरी मां बहनों। सूरह अनाम 151 इसमें यह आयत का हम लोगों को मतलब मालूम हुआ, ठीक है। तीसरी आयत सूरह बकरा आयत नंबर 268 अल्लाह ताला फरमाते हैं, अश्शैतानु यईदुकुमुल फक्रा व यअमुरुकुम बिल फहशा वल्लाहु यईदुकुम मगफिरतम मिनहु व फदला वल्लाहु वासिउन अलीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, शैतान तुम्हें फकीरी से धमकाता है और बेहयाई का हुक्म देता है, और अल्लाह ताला तुमसे अपनी बख्शिश और फजल का वादा करता है। अल्लाह ताला वुसअत वाला और इल्म वाला है। देखिए, बेहयाई के काम करने का ख्याल डालने वाला, बेशर्मी वाले आमाल करने के लिए उकसाने वाला शैतान है, और अल्लाह ताला तुम लोगों को उसकी मगफिरत की तरफ बुलाता है। तो अब इस आयत से जो मालूम हुआ, जितनी भी बेहयाई बेशर्मी वाले माहौल में जो काम हो रहे हैं, अमल हो रहे हैं, वो सब शैतानी अमल है। इसलिए हमको शैतान की बात नहीं मानना है, बल्कि अल्लाह की बात मानना है, ठीक है। अब इतनी क्या है, ये तीन आयतें और इसका तर्जुमा सुनने के बाद मेरी मां बहनों, अब मैं आप लोगों के सामने कुछ कुरानी वाकियात भी रखूं ताकि बात और अच्छी तरह समझ में आ जाए। बिल्कुल तवज्जो के साथ सुनिए। मैं समझता हूं कि ये आज के माहौल में बहुत ही क्या है, जरूरत वाला एक अहम जरूरत है आज की ये टॉपिक के, इस पर बात करें और हमारे मुसलमानों को समझाएं बताएं। देखिए, बुनियादी तौर पर हम सब जानते हैं आदम अलैहिस्सलाम का वाकया, ठीक है, लेकिन सरसरी तौर पर कुछ बातें मैं वहां से रखूं आप लोगों को। अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, मिट्टी से बनाया है ना, सबसे पहले इंसान मर्द को जो बनाता है अल्लाह ताला, किससे, मिट्टी से बनाया, फिर उसे खुले पड़े रख दिया, पुतला बना के बाहर रख दिया अल्लाह ताला। कई दिनों तक आदम अलैहिस्सलाम बाहर थे, पुतला था, ठीक है ना। उसके बाद क्या हो, पुतले बन के थे, उसके बाद अल्लाह के हुक्म से कुछ दिनों के बाद अल्लाह ताला ने रूह फूंकी तो फिर वो इंसान बने, वरना पहले मिट्टी के पुतले थे और बाहर अल्लाह ताला ने रख दिया था। लेकिन जब कुछ दिनों के बाद आदम अलैहिस्सलाम इंसान बने, जन्नत में घूम रहे हैं, अल्लाह ताला ने इजाजत दे दिया, लेकिन फिर भी वो परेशान थे। कुछ दिनों के बाद अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से कुछ दिनों के बाद क्या हुआ, एक दिन आदम अलैहिस्सलाम लेटे हुए थे, सोए हुए थे, अल्लाह ताला ने एक औरत हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाया, ठीक है। अब जब हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो अल्लाह ताला ना हव्वा अलैहिस्सलाम को बेलिबास बनाया, बेलिबास पैदा किया, और ना मिट्टी से बनाया, ना बल्कि उनको कहीं बाहर खुले रख दिया जैसे आदम अलैहिस्सलाम को रखा था। आदम अलैहिस्सलाम लेटे हुए थे, एक दिन आंख खोल के देखते हैं तो बाजू में औरत है, पहले कभी देखा नहीं था। अरे ये क्या है, तुम कौन है, तुम किस लिए है, इस तरह से सवाल करे तो हव्वा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं तुम्हारी बीवी हूं। देखिए, उन्होंने जैसे आदम अलैहिस्सलाम को बनाया वैसे अल्लाह ताला हव्वा अलैहिस्सलाम को नहीं बनाया। अगर अल्लाह ताला चाहता तो अल्लाह ताला हव्वा अलैहिस्सलाम को भी मिट्टी से बनाता, बाहर खुले रख देता, लेकिन ऐसा नहीं किया। ये अल्लाह ताला ने औरत को इज्जत दिया मेरी मां बहनों, ये अल्लाह ताला ने औरत को जो इज्जत दी है ये दलील है, ठीक है। उसके बाद शैतान जो था, अब उनके पीछे जो बहकाने की कोशिश कर रहा था, क्या कर रहा था शैतान, सबसे पहले उनके साथ जो गुनाह करवाया वो शिर्क ने करवाया। मेरी मां बहनों याद रखो इस बात को, हालांकि सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है,
लेकिन शैतान उनके दिल में वसवसे डाला, उनको बहकाया, तो शिर्क की तरफ नहीं बोला कि तुम शिर्क करो, मूर्ति पूजा करो, फलां करो फलां करो, बल्कि आदम अलैहि सलाम के बाद 10 सदियों तक शिर्क ही नहीं था। आदम अलैहि सलाम के बाद 10 सदियों तक शिर्क नहीं था, नूह अलैहि सलाम तक। लेकिन सबसे पहले जो गुनाह करवाया शैतान, तो वो बेहयाई का गुनाह करवाया। क्या गुनाह करवाया? बेहयाई का गुनाह, जिसके ताल्लुक से अल्लाह ताला सूरह आराफ में तफसील के साथ बताते हैं। सूरह आराफ आयत नंबर 25, 26, 27, इन आयतों का मैं आप लोगों के सामने नहीं, 20, 21, 22 से लेके 25 तक आप पढ़ते जाइए, मैं मुख्तसर आप लोगों के सामने कुछ बातें रखूंगा। हुआ क्या था देखिए, सूरह आराफ की आयत नंबर 20 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फवसवसा लहुमा शैतानु लियुबदिया लहुमा मा वूरिया अनहुमा मिन सौआतिहिमा वकाला मा नहाकुमा रब्बुकुमा अन हाज़िहि शजरति इल्ला अन तकूना मलकैनि औ तकूना मिनल खालिदीन वकासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन फदल्लाहुमा बिगुरूर फलम्मा ज़ाक़ा शजरत बदत लहुमा सौआतुहुमा वतफ़िक़ा यख़सिफ़ानि अलैहिमा मिन वरक़िल जन्ना वनादाहुमा रब्बुहुमा अलम अनहाकुमा अन तिल्कुमा शजरति वक़ुल लकुमा इन्नश शैतान लकुमा अदुव्वुम मुबीन। इन तीनों आयतों का तर्जुमा मैं आप लोगों के सामने रखूं, देखिए, फिर शैतान ने उन दोनों के दिलों में वसवसा डाला। अब हव्वा अलैहिस्सलाम और आदम अलैहिस्सलाम दोनों जन्नत में घूम रहे हैं, अल्लाह ताला ने मना किया सिर्फ एक दरख्त के पास जाने से, उस दरख्त के करीब नहीं जाना बस, ठीक है। अब शैतान पीछे से उनके दिलों में वसवसे डाल रहा है, क्या बोल के? शैतान इन दोनों के दिलों में वसवसे डाला ताकि उनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से पोशीदा थी, इन्हें उनके सामने खोल दें। देखिए, उसने शिर्क नहीं करवाया, दलील ये आयत है, उसने सबसे पहले वसवसा जो डाला, वसवसा किस लिए डाला? शैतान उनके पीछे क्यों पड़ा? ताकि उनके कपड़े उतरवा दें, उनके अंदर बेहयाई को आम करे। सबसे पहले शैतान उनके कपड़े उतरवाना चाहता है, कपड़े उतारने के लिए उनको बहकाया शैतान, आदम अलैहि सलाम और हव्वा अलैहि सलाम को कपड़े उतरवाने के लिए बहकाया, शिर्क करवाने के लिए नहीं। देखिए अब क्या हुआ, जब क्या हुआ, उनकी शर्मगाहें एक दूसरे से पोशीदा थी, लेकिन उन्हें उनके सामने खोल दें और कहने लगा, असल मकसद उसका यह था, असल मकसद उसका यह था कि इन दोनों के कपड़े उतर जाए, बस बेहया बन जाए लोग। इसके लिए अब उसने क्या किया, जाके बोल रहा, क्या बोल रहा, मैं तुम्हारा, देखिए, तुम्हारे रब ने तुम दोनों को उस दरख्त से इसलिए मना किया, कहीं ऐसा ना हो कि तुम दोनों फरिश्ते हो जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों में से हो जाओ। जाके बोल रहा, देखो क्या बोल रहा कि देखो, असल में दरख्त के पास अल्लाह ताला तुमको क्यों नक्को जाओ बोला, क्यों मत जाओ बोला मालूम है? अगर तुम उस दरख्त के पास चले गए तो या तो फरिश्ते बन जाओगे या नहीं तो हमेशा जिंदा रहने वाले बन जाओगे, हमेशा जिंदा रहते ये खाली है तो, इसलिए अल्लाह ताला नक्को बोला वहां पर जाने से, बोल दिया। फिर क्या बोल रहा, उन दोनों के रूबरू खसम खा ली के यकीन जानिए मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूं। बात नहीं मान रहे, आखिर में क्या करता है, खसम खा के बोलता है मैं कोई तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूं, मैं तुम्हारा दोस्त हूं, मैं तुम्हारे अच्छे के लिए बोल रहा हूं। अल्लाह अकबर। मेरी मां बहनों और मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना, शैतान जब भी आता है किसी दुश्मन की शक्ल में नहीं आता, शैतान दोस्त की शक्ल में आता है, शैतान सहेली की शक्ल में आता है, शैतान किसी रिश्तेदार की शक्ल में आता है। अगर दुश्मन बन के सामने आ जाए तो कोई उसकी बात मानेगा? नहीं नहीं, वो तो क्या बोलता, अरे मैं अच्छे के लिए बोल रहा हूं, सब लोग कर रहे हैं, तुम अकेले नहीं करने से क्या होने वाला है, इन लोग खुशियां मना रहे हम ही क्यों नहीं मनाना, ये सारी चीजें मैं अच्छे के लिए बोल रहा हूं, मैं दोस्त हूं, ये करे तो ये फायदा है, वो करे तो वो फायदा, अच्छा बन के आता शैतान। आकर शैतान बोल ही दिया और खसम खा भी लिया। अब उसके बाद क्या हुआ, अब इतनी बातें सुनने के बाद
उसके खसम खाने के बाद उन दोनों को फरेब से मासियत की तरफ मायल कर लिया। बस उन दोनों ने जब उस दरख्त को चखा तो उनकी शर्मगाहें एक दूसरे के रूबरू जाहिर हो गई। देखे जिस मकसद के लिए उनके पास गया था अब वो मकसद उसका पूरा हो गया। वो उन दोनों के कपड़े उतारना चाहता था, बहकाया, खसम खा लिया, वो लोग गए और जाके खा लिया आदम अलैहिस्सलाम हव्वा अलैहिस्सलाम। जैसे ही उस दरख्त के करीब गए और उसको चख लिए फौरन उनकी शर्मगाहें एक दूसरे के रूबरू जाहिर हो गई तो उन दोनों ने अपने ऊपर जन्नत के दरख्तों के पत्ते चिपकाने लगे। देखिए अल्लाह ताला उन्हें बाहया नहीं बनाया था, बेहया थे अल्लाह के लिए गौर, बेहया नहीं बनाया, बाहया थे अल्लाह के लिए गौर करना। याद रखो उनको जब पैदा किया अब वो जन्नत का लिबास था, शर्मगाहें एक दूसरे से खुली नहीं थी, लेकिन जब उन्होंने ये गुनाह किया तो फिर जब क्या है कपड़े उतर गए उन दोनों के, उन दोनों ने अपने ऊपर जन्नत के पत्ते चिपकाना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला तफसील के साथ ये वाकया बयान करता है मेरी मां बहनों। और उनके रब ने उनको पुकारा, क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से रोका ना था, यह ना कहा था कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है? अल्लाह ताला ने याद दिलाता है, अल्लाह ताला याद दिलाता है, मैं तुमको पहले बोला था शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसकी बात नहीं मानना। फिर उसके बाद लंबा वाकया है, लेकिन बस मैं आप लोगों के सामने जो बताना चाहता हूं वो यही था कि मेरी मां बहनों सबसे पहले शैतान जो गुनाह करवाया ये बेहयाई का फितना करवाया आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम से। ठीक है, अब उसके बाद चलते हैं, आगे बढ़ते हैं बेहयाई के ताल्लुक से। अब आदम अलैहिस्सलाम के औलाद को ले लें, आदम अलैहिस्सलाम के औलाद को ले लें। मेरी मां बहनों में पहले भी बोला था मेरी क्या है आज की तकरीर शुरू करने से पहले, अगर आज कोई ऐसे अल्फाज आप सुनते हैं या तो वो सख्त हो या फिर और अगर सुनने में क्या है झिझक महसूस होने वाले अल्फाज भी अगर आए तो मेरे अल्फाज पे नहीं बल्कि मेरे अंदाज पे गौर करो, क्योंकि आज के माहौल के लिए ऐसी बातें बोलना मेरे लिए जरूरी हो गया, इतने खुल के बोलना, वरना मैं नहीं चाहता था कि ये तमाम बातें आप लोगों के सामने रखूं। लेकिन अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों और मेरी मां बहनों। देखिए आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बच्चे हाबिल और खाबिल, आप सबको मालूम है शादी का सिस्टम क्या था उन दोनों के पास, मतलब उस जमाने में आदम अलैहिस्सलाम को जब औलाद होती थी एक साथ एक लड़का और एक लड़की होती थी, फिर कुछ दिनों के बाद एक और लड़का एक लड़की होती थी। तो जो पहले लड़का लड़की पैदा हुए इन दोनों का निकाह जो बाद में पैदा होने वाले और लड़का लड़की से होता था, लेकिन जब हाबिल खाबिल का वाकया जब आया मतलब इन लोगों का जो शादी का वक्त आया तो हाबिल अच्छा था नेक था और खाबिल बुरा था। हाबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो खूबसूरत थी और खाबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो उतनी ज्यादा खूबसूरत नहीं थी जिसके मुकाबले में हाबिल के साथ जो पैदा हुई थी। अब खाबिल ने क्या कहा कि मैं उस लड़की से निकाह नहीं करूंगा बल्कि मेरे साथ जो पैदा हुई मैं अब इसी से निकाह कर लूंगा। इसके लिए क्या प्लान किया उसने, अगर मैं खाबिल को हाबिल को कत्ल कर देता, खाबिल ने यह सोचा कि मैं अगर हाबिल को कत्ल कर देता, अगर वो कत्ल हो गया तो फिर इसके साथ निकाह करने वाला नहीं रहता, तो इसके साथ निकाह मैं कर सकता हूं, इसलिए उसने अपने भाई को कत्ल कर दिया। अब भाई को कत्ल करने पर उसको किस चीज ने मजबूर किया, बेहयाई ने। वो क्यों कत्ल कर दिया, उसका दिल गंदा हो गया। अगर आज के माहौल में अगर मैं अल्फाज उठाकर आप लोगों के सामने बता दूं कि उसको उस लड़की से मोहब्बत प्यार इश्क लव उसको जो भी कहें वो हो गया था, इसके लिए अपने भाई को कत्ल कर दिया। यह बेहयाई दूसरी सबसे बड़ी थी जो आदम अलैहिस्सलाम के औलाद में भी हुई, यह भी शैतान ने करवाया। मेरी मां बहनों याद रखना इस बात को, क्या हुआ आज भी देखिए ये बेहयाई इतनी बढ़ते चले जा रही। अब ये हाबिल खाबिल का वाकया देखना है सूरह माईदा आयत नंबर 27 में, देखिए आप लोगों को इंशाल्लाह तफसील के साथ मिल जाता। आज भी यही बेहयाई आम हो गई, इतनी आम, इतनी आम कि आज 6th 7th 8th क्लास पढ़ने वाले लड़के लड़कियां सब इसमें मुलव्विस है। यह अलग बात है कि मां बाप को नहीं मालूम है वो वाकयात, यह अलग बात है, लेकिन
अगर देखेंगे जहां पर ये वाकयात हो रहे हैं, जो न्यूज में आ रहे हैं, जो फिर उन लोगों के साथ उठने बैठने वाले जो सर्किल है उन लोगों से जब तहकीक किया जाता तो तकरीबन लोग, मैं परसेंट नहीं बताऊंगा, लेकिन तकरीबन हर मुसलमान या हर गैर मुसलमान के जहनों में आज के नौजवान लड़के और लड़कियों में उम्र की तो क्या लिहाज, मैं आप लोगों के सामने कुछ रिपोर्ट्स भी रखूंगा, हर एक इस बेहयाई के फितने में मुलविस है, हर एक इसमें है। अल्लाह बचाए जिसके दिल में अल्लाह का डर है, बस अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन सिक्स्थ सेवंथ पढ़ने वाली लड़की लड़का कोई उम्र होती है, हर एक को यही बेहयाई, हर एक के दिल यही गंदे हो गए। और अजीब बात तो यह है, बॉयफ्रेंड का ना होना या गर्लफ्रेंड का ना होना आज ऐब माना जाता है, मालूम है आपको, ऐब माना जाता है। कुछ ही दिन पहले एक मुसलमान लड़की के अल्फाज मैंने सुना एक प्रोग्राम में, कि जब उसे सवाल होता है, मुसलमान लड़की टी शर्ट पहन के और जीन पैंट पहन के एक प्रोग्राम में आई, खुले आम आकर कहती है टीवी में, जब उसे सवाल हुआ कि उसका नाम भी था, मैं नाम बताना नहीं चाहता बहरहाल, लेकिन जब उसे सवाल हुआ कि क्या तुझे बॉयफ्रेंड है, कहती है नो आई एम सॉरी आई एम सिंगल। मतलब क्या बोल रही कि अभी तक मैं सिंगल हूं। अब वो गलत सही बोल रही है या गलत बोल रही है वो अलग बात है भाई, लेकिन उसके अल्फाज और उसके बोलने का अंदाज क्या था कि मैं एक ऐब में हूं, मैं एक गलती में हूं अभी भी, कि आई एम सिंगल, खाली मैं अभी तक अकेली हूं भाई, अभी तक नहीं है मेरे को, बल्कि फील हो रही वो। अल्लाह अकबर, अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। 9 तारीख, देखिए आपको 9वें महीने की रिपोर्ट बताऊं, मैंने जब ये जो आजकल हालात जो हो रहे ना, इसको देखकर जब न्यूज देखना और इस पर गौर करना शुरू किया, तो पिछले महीने 20 या 25 तारीख की ये रिपोर्ट है कि 9वें महीने और 2018 को क्या हुआ भाई, 10 क्लास पढ़ने वाले दो लड़के जगित्याल के, यही करीब के वाकयात बता रहा हूं, 10 क्लास पढ़ने वाले दो लड़के मैदान में जाते हैं, अपने साथ पेट्रोल खरीद कर खुद को आग लगा के खुदकुशी करके मर जाते हैं। वजह क्या है, जब वजह मालूम की गई कि उन दोनों लड़कों को जो कि अभी 10th क्लास पढ़ रहे हैं, उन दोनों लड़कों को एक 7th क्लास एक 8th क्लास पढ़ने वाली लड़की से मोहब्बत हो गई, और उसके बाद वो एक फिल्म है, उस फिल्म को देखकर मुतासिर हो गए। उस फिल्म में जो मर्द था उसकी क्या है, जिससे उसको मोहब्बत हो गई, उसकी ना मिलने की वजह से वो खुद खुदकुशी करके मार लिया। वो फिल्म को भी देख लिए उसी महीने में जो रिलीज हुई थी, और इन लोगों का भी जो चक्कर चल रहा था, दोनों अपने आप को सोच लिए जैसे वो हीरो मर गया हम भी मर जाएंगे भाई, वरना फायदा नहीं है। 10th क्लास पढ़ने वाले बच्चे जिनको मोहब्बत हो जाती है 7th क्लास पढ़ने वाली लड़की से, अल्लाह के लिए गौर करना, और खुदकुशी करके मर जाते हैं। इतनी बेहयाई आज हमारे माहौल में हो रही है। मेरी मां बहनों याद रखना, ये जो लव मैरिज, मेरे नौजवान साथी जितने भी इंशाल्लाह इस इंटरनेट के जरिए से जितने लोगों तक मेरी पैगाम जा सकता है, याद रखो इस बात को, ये फितना इतना ज्यादा बढ़ रहा है, लव मैरिज इसमें हवस है, इसमें हवस हवस है, अट्रैक्शन है सिर्फ, इसमें मोहब्बत नहीं है। मेरी मां बहनों याद रखना, मेरे भाइयों, इसमें क्या है, अगर जो कहता है ना कि आज अगर नौजवानों को एक पैगाम देना चाहें, तो अगर पैगाम हम ये दे सकते हैं कि देखो अगर बोल देना है तो सिर्फ ये बोल सकते हैं, तू मेरे जिस्म को टच नहीं करेगा और सिर्फ मोहब्बत करेगा, हम भी देखेंगे कितने दिन मोहब्बत करता है, भाग जाएगा, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, भाग जाएंगे। ये हवस है, ये मोहब्बत नहीं है मेरी मां बहनों, अल्लाह के लिए गौर करना। और देखिए ये सिर्फ हवस है, ठीक है, और ये हवस भी कितने दिन रहता, एक बात ये भी याद रखना, जितने भी लोगों की लव मैरिजेस हुए ना, आज शादी से पहले तुझे पकड़ी या पकड़ा, शादी के बाद वो किसी को भी पकड़ सकती है, पकड़ सकता है, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ हवस है, ये मोहब्बत नहीं है। अरेंज्ड मैरिज में मोहब्बत होती है, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, इसमें मोहब्बत होती है, लेकिन ये किसी की कोई गारंटी नहीं है। आज तुमको वो पसंद आ गया, कल कोई और भी पसंद आ सकता है, कोई कल के दिन कोई और भी पसंद आ सकती है।
याद रखना मेरी मां बहनों, ये असल में हमारे नौजवान नस्ल को सिखाने की जरूरत है, बताने की जरूरत है। अफसोस इस बात की है कि मां बाप इन इन बातों को खोल के बयान नहीं करते, कभी बताते नहीं, और इतनी दूरी हो गई मां बाप और औलाद के दरमियान जो कनेक्शन होना था, बैठ के बात करना, समझाना, मोहब्बत की हकीकतों को बताना, ये सारी चीजें मां बाप भूल गए, जिसकी वजह से मां बाप को छुपा कर लड़के लड़कियां ये सारे बेहयाई के काम करते हैं। उसके बाद ठीक है, हम लोग क्या समझते हैं, हर उस आदमी को या हर उस औरत को मोमिन समझते हैं। बड़ी अहम बात बोल रहा हूं मैं आप लोगों के सामने, हम हर उस आदमी को मोमिन समझते हैं जो बजाहिर नमाज पढ़ता, रोजे रखता या जिक्र करता, चंद चीजें देखकर, अरे क्या मोमिन है भाई, कैसे मुसलमान है भाई, बहुत मुत्तकी है, अल्लाह अकबर। हम ये समझते हैं चंद चीजें देखकर, नमाज पढ़ लिया तो मोमिन समझ लिए, रोजे रख लिया तो मोमिन समझ लिए। याद रखो हकीकत में वो मोमिन नहीं है। मैं दलील दूंगा इसकी, कैसे, देखिए ईमान की सबसे पहली स्टेज ये है कि आदमी शर्मो हया के साथ अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल में रखे, ये है असल मोमिन। अगर नहीं रखता तो वो मोमिन नहीं होता। आदमी हो या औरत हो, अपने ख्वाहिशात को शर्मो हया के साथ कंट्रोल में रख लेने वाला असल मोमिन है, वरना नहीं होता। दलील सूरह फुरकान में है, अरायता मन इत्तखज़ इलाहा हु हवा, क्या आपने उसे नहीं देखा जो अपने ख्वाहिशात को, अपने नफ्स को माबूद बना लिया, फिर ये शिर्क कर रहा है, ये कहां से मोमिन हो गया। ख्वाहिश बोली जो करना है कर लूंगा, ख्वाहिश बोली मैसेज करूंगा, ख्वाहिश बोली घूमने जाऊंगा, ख्वाहिश बोली नाचूंगा, ख्वाहिश बोली लव करूंगा, ख्वाहिश बोली कुछ भी करूंगा, क्या है ये मोमिन नहीं होता। मोमिन कौन, अपने ख्वाहिशात को। एक और भी दलील दे दूं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपनी ख्वाहिशात को मेरी लाई हुई शरीयत के मुताबिक ना कर दे, आदमी मोमिन हो ही नहीं सकता। अल्लाह अकबर, बड़ी अहम हदीस है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मुसलमान कौन हो सकता है सच्चा, मोमिन सच्चा कौन होता है, सिर्फ नमाज पढ़ लेने से मुसलमान नहीं होता, सिर्फ जिक्र कर लेने से मुसलमान नहीं होता, सिर्फ कुरान पढ़ लेने से मुसलमान नहीं होता, सिर्फ कलमा पढ़ दे के बेफिक्र होने से कोई मुसलमान नहीं होता। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चा मुसलमान वो है जो अपने ख्वाहिशात को, तमाम ख्वाहिशात जितने भी, औरत के ख्वाहिश, मर्द की ख्वाहिश, कौन सी भी ख्वाहिश हो, तमाम ख्वाहिशात को मेरी लाई हुई शरीयत के मुताबिक ना कर दे। मैं बोल रहा हूं ये करना, शरीयत बोल रही है ये करना, इसकी ख्वाहिश बोल रही है नहीं ये करना, अब वो अपनी ख्वाहिश को खत्म करके शरीयत की बात को मानेगा तो सच्चा मोमिन है, लेकिन अगर शरीयत की बात आने के बाद उसे छोड़ के अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अमल करेगा वो मोमिन नहीं हो सकता, बोले हमारे नबी। मेरी मां बहनों याद रखो इस बात को, सिर्फ चंद रस्मों का नाम नहीं है इस्लाम, चंद चीजें अदा कर लिए मुसलमान बन गए, जन्नत में चले गए, नहीं जा सकते। यह हदीस अच्छी तरह मरते दम तक याद रखना, हमारे तमाम ख्वाहिशात एक तरफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शरीयत लेके आए वो एक तरफ, हर ख्वाहिश को पूरी करने से पहले शरीयत को देखो, शरीयत क्या कहती है, मुझे इस अमल के करने की इजाजत देती है या फिर मुझे इस अमल को करने से रोकती है। हमारे पास कितने बहाने, हमारे पास बहाने नहीं, मौली साहब सही है, ठीक है, हदीस में सुने, कुरान में सुने, शरीयत ये है, लेकिन हमारे बड़े भी तो ऐसा कर रहे ना, हमारे अम्मी अब्बू नहीं मान रहे ना, हमारे रिश्तेदार नहीं मान रहे ना, हमारे क्या है शोहर ससुराली रिश्तेदार नहीं मान रहे ना, हमारे फ्रेंड्स नहीं मान, कितने बहाने। शरीयत मालूम होने के बाद भी अपने ख्वाहिशात के मुताबिक अमल करना, हालांकि वो तमाम अमल बेशर्मी बेहयाई के हैं, शर्म भी नहीं आती वो करते हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो आदमी मोमिन नहीं हो सकता जब तक ख्वाहिशात पूरे कुचल ना दे शरीयत के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहन। उसके बाद देखिए, ईमान वाला जो होता है, ईमान वाला गुनाहगार हो सकता लेकिन बेहया नहीं हो सकता।
सच्चा ईमान वाला गुनाह कर सकता है, कुछ गलती हो सकती है, लेकिन बेहया नहीं हो सकता, बेशर्मी वाले अमल नहीं कर सकता। कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही बुखारी की रिवायत है, हया ईमान का हिस्सा है, हया ईमान का हिस्सा है, और हया सारी की सारी खैर लाती है। सही मुस्लिम की हदीस, हया जिसके अंदर होती ना सारी की सारी खैर लाती है। फिर इसी तरह सही बुखारी की एक और हदीस, हया हमेशा भलाई लाती है, हया हमेशा भलाई लाती है। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हया और ईमान दोनों एक साथ मिली हुई है। हदीस को भी अच्छी तरह याद रखना, हया और ईमान दो एक साथ मिली हुई है, इन दोनों में से एक अगर निकल जाती है तो दूसरी खुद ब खुद निकल जाती है। क्या निकल जाती है? अगर किसी के अंदर हया भी है ईमान भी है, लेकिन हया निकल गई वो बेहया बन गया, तो समझिए फौरन उसका ईमान भी निकल गया, बेईमान बन गया, वो ईमान वाला नहीं रहता। अगर ईमान निकल गया तो हया निकल जाता, हया निकल जाता है तो ईमान निकल जाता, दो एक साथ मिली हुई है, तो ईमान वाला बेहया नहीं हो सकता। बाहया ईमान दो एक साथ होते हैं, बेहया और ईमान वाली एक साथ नहीं हो सकती। किसी को आप देख के ये नहीं कह सकते, कह रहे ये तो नमाज पढ़ रही ना भाई, ये तो दीनदार है ना भाई, लेकिन उसके साथ बेशर्मी बेहयाई की हरकतें भी कर रही, तो ये दोनों एक साथ मिलके रहना मुमकिन नहीं है मेरी मां बहनों, नहीं है उसके दिल में ईमान। जो बेहया बेशर्म होते उनके दिलों में ईमान भी नहीं रहता, उसके एग्जाम्पल्स कई मैं इंशाल्लाह आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूंगा। अच्छा, उसके बाद चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। सूरह कसस आयत नंबर 25, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह कसस के अंदर, किसका वाकया है? मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया है सूरह कसस में। ये 25 वाली आयत में आप लोगों के सामने रख रहा हूं, देखिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, फजाअतुहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया कालत इन्ना अबी यदउका लियज्जियका अजरमा सकैता लना। अल्लाह ताला फरमाते हैं इतने में उन दोनों औरतों में से, असल में इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड सुनाऊं मैं आपको, मूसा अलैहिस्सलाम जब निकल गए थे कहां से, फिरौन के दरबार से, एक जो आदमी को मारे थे जिसकी वजह से वो मर गया, तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम डर के निकल गए, तो फिर कहीं पर दूर चले गए, जाने के बाद एक बस्ती में जो है ना वहां पर लोग जो है ना एक कुएं के पास बकरियों को पानी पिला रहे थे, तो दो लड़कियां थी जिनको क्या है जगह और मौका नहीं मिल रहा था, मूसा अलैहिस्सलाम जाकर उनके बकरियों को पानी पिलाते हैं, फिर वो दो लड़कियां घर को जाती हैं, घर को जाने के बाद पूरा वाकया उनके अब्बा को सुनाती हैं, तो फिर अब्बा उन लोगों को वापस भेजते हैं, उन लड़कियों के वालिद साहब भेजते हैं पैगाम देके कि जाओ बेटा वो कौन है उसे अपने घर को बुला के लाओ। तो जब वो आकर मूसा अलैहिस्सलाम से जो बात करती है ना, उस बात को अल्लाह ताला इस आयत में नकल करते हैं। क्या है? अल्लाह ताला फरमाते हैं इतने में उन दोनों औरतों में से एक इनकी तरफ शर्मो हया से चलती हुई आई और कहने लगी, मेरे बाप आपको बुला रहे हैं ताकि आपने हमारे जानवरों को जो पानी पिलाया है इसकी उजरत दें। क्या बोल रही है? आके उन लड़कियों में से एक लड़की आई, आकर कहती हैं कि आपको हमारे अब्बा बुला रहे हैं ताकि तुम जो अभी हमारे बकरियों को पानी पिलाए ना, इसकी उजरत आपको दे। लेकिन उस आने के अंदाज को अल्लाह ताला क्या कहते हैं, देखिए, वो शर्मो हया से चलती हुई इज्जतदार लड़की जब मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई, अल्फाज पे गौर करना मेरी मां बहनों, शर्मो हया से चलती हुई आई, ये अल्लाह ताला यूं भी कहता ना कि वो लड़की आई मूसा अलैहिस्सलाम के पास, लेकिन अल्लाह ताला ने इस तरह नहीं कहा, उनमें से एक लड़की आई जो शर्मो हया से चलती हुई आई, तो उस शर्मो हया से चलती हुई वो इज्जतदार लड़की मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई, तो अल्लाह ताला को उसकी हया इतनी पसंद आई कि रब्बुल आलमीन रहमतुल्लिल आलमीन के दिल पर कुरान की आयत बनाकर नाजिल कर दिया। उसकी चाल को, कौन सी चाल थी? शर्मो हया वाली जो चाल थी, अल्लाह ताला को इतना ज्यादा पसंद आ गया कि वो रब्बुल आलमीन होने के बावजूद रहमतुल्लिल आलमीन हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे कुरान की आयत बनाकर नाजिल कर दिया। तो ये शर्मो हया की अहमियत है मेरी मां बहनों,
शर्म और हया की अहमियत है। ठीक है, उसके बाद सूरह मरियम आयत नंबर 19, सूरह मरियम आयत नंबर 19 में और एक हया के ताल्लुक से अल्लाह ताला फरमाते हैं 19 और 20 में, काला इन्नमा अना रसूल रब्बिक लिअहब लकी गुलामन ज़किया قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا। अल्लाह ताला फरमाते हैं मरियम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से, जब मरियम अलैहिस्सलाम के पास एक इंसानी शक्ल में फरिश्ता आया, आकर कहने लगा ऐ मरियम तुझे औलाद होने वाली है, मरियम अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया? मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, उसने जवाब दिया, मैं तो अल्लाह का, देखो वहां के कहता है, मैं तो अल्लाह का भेजा हुआ कासिद हूं, तुझे एक पाकीजा लड़का देने के लिए आया हूं। तो मरियम ने क्या कहा? कहने लगी, भला मेरे यहां बच्चा कैसे होगा, मुझे तो किसी इंसान का हाथ तक नहीं लगा और ना मैं बदकार हूं। अल्लाह अकबर, यह है हया, ये है पाक बाज औरत की मिसाल अल्लाह ताला उम्मत को देना चाहते हैं। मरियम जैसी हया वाली थी, मरियम जैसी पाक बाज औरत थी। अरे मुसलमान औरतों, तुम भी ऐसी बाहया और ऐसा पाक रहने की कोशिश करो, बल्कि रहना ये तुम्हारे लिए जरूरी है। मरियम ने क्या कहा? मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं बदकार तो नहीं हूं, लेकिन हया कैसी है देखो, आज तक किसी मर्द ने मुझे टच नहीं किया, छिया तक नहीं, छुआ तक नहीं। अल्लाह अकबर। मेरी मां बहनों, ये पाकी, ये हया, ऐसी मिसाल हमारे माहौल में, हमारे माहौल में फिर क्या हो रहा है? अपने आप से सवाल करने की जरूरत है। आज तो छूना नहीं, बल्कि कई लोग छू के फेंकते हैं तो जो पर्दे पे आती है ना, उसको आइडियल बना के जिंदगी गुजारता है आज का मुसलमान। हाँ, उसको नमूना बना के सुबह शाम देखती हैं मुसलमान औरतें। अरे मर्द तो आइडियल बनाया, उसके पीछे घूम रहा, उसकी तस्वीरें देख रहा, उसकी फिल्में देख रहा, तो औरतें कहां कम है? वही ऐसी गंदी औरतों को देख देख कर खुश होने वाली सुबह शाम हमारी मुसलमान औरतें नहीं है? अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों, हया की अहमियत कितनी है अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। आज क्या है, एक नहीं, दो नहीं, कई कई लोग क्या है आज, ये क्या बोलते हैं, आदत सी बन गई है कि बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड का होना एक नहीं, दो नहीं, चार चार पांच पांच को बदलते हुए खुश होने वाले आज हमारे माहौल में नौजवान मिलते हैं हम लोगों को, और वैसे बनने की कोशिश करते हैं आज नेट इंटरनेट के नाम पर। आज क्या क्या हो रहा है मेरे मालूम है आप लोगों को, मोबाइल में आज इतना आसान हो गया। देखिए, पहले एक्टर बनना या एक्ट्रेस बनना जो होता था, बड़ा मुश्किल काम होता था। अपनी अदा दिखाना, अपना नाच गाना बेहयाई जो कुछ भी है दिखाना बड़ा मुश्किल था, लेकिन आज ये इंटरनेट ने इतना आसान कर दिया। अफसोस इस बात की है कि इंडिया में खासतौर से ये जियो ने इतना आसान कर दिया है कि आज सिर्फ मोबाइल उठाओ, उसमें कई ऐसे एप्स मिलेंगे, कई ऐसे क्या है शॉर्ट फिल्म्स मिलेंगे, आप उसमें अपनी अदा दिखा सकते हैं। कहीं जाके आप लोगों के लिए क्या है मेहनत और कोशिश करने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट फिल्म्स, हर नौजवान लड़की लड़का सिर्फ मोबाइल उठाए, थोड़ी देर में ठहरे ठहरे दो चार मिनट पांच मिनट का शॉर्ट फिल्म बना दिए, यूट्यूब पे डाल दिए, फिर उसके बाद लाइक करो, शेयर करो, फॉलो करो, क्या क्या चीजें नहीं हो रही मेरी मां बहनों। अल्लाह के लिए गौर करना, ये एप्स इतने खतरनाक। मुसलमान लड़कियां बुरखा पहनकर एक्टिंग करती है, वो बॉयफ्रेंड्स के साथ कैसे बात करना, कैसे पकड़ना, कैसे छोड़ना, उसको कैसे रिलेशन कायम करना, ये सारी चीजें मुसलमान लड़कियां, नाम नहीं बताऊंगा बल्कि, और नाम तो अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह, तकलीफ इस बात की होती है कि काश ये लोग बुरखा न पहन के करते तो बेहतर था, कम अज कम ये गैर की लड़की है इसलिए हमको उतनी तकलीफ नहीं होती थी। काश ये मुसलमान का नाम बदल के किसी गैरों का नाम लगा के करती तो उतनी तकलीफ नहीं होती थी, लेकिन सहाबियात का नाम रखने के बाद अपना नाम आयशा बताते हुए, नाउज़ुबिल्लाह, अपना नाम फातिमा बताते हुए शॉर्ट फिल्म के अंदर इतनी बेहयाई के काम करने वाली आज मुसलमान लड़कियां हैं। हर जगह नाचना, हर जगह डांस करना, हर खुशी में डांस करना, बर्थडे में डांस, मैरिज में डांस, क्या है स्कूल में डांस, कॉलेज में डांस, हर जगह डांस है। आज तो गैर मुस्लिमों के त्योहार में मुसलमान लड़कियां बुरखा पहन के नाच रही है।
अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों, इतनी बेहयाई आम हो चुकी है। अब ये कपड़ों के ताल्लुक से तो क्या बताऊं मैं आप लोगों को, इतनी बेहया बेशर्मी वाले कपड़े। पहले तो हम समझते, कुछ दिन पहले तक क्या है, टी शर्ट था जी, वो भी मर्द पहनता था टी शर्ट, वो भी मर्द टी शर्ट अपने घर में पहनता था, बाहर निकलता तो फिर फुल हस्तीन के कपड़े पहनकर निकलता था, घर के अंदर टी शर्ट पहनकर रहता था। लेकिन आज मर्द तो मर्द क्या, औरतें टी शर्ट नहीं, बल्कि अब उसको मैं नाम टी शर्ट भी नहीं दे सकता, बल्कि वो टी हटाएंगे तो फिर वो आई बन जाता, आई शर्ट पहन के घूम रहे हैं। टी, अगर टी का भी एग्जाम्पल ले रहे हैं, दोनों तरफ कुछ तो भी छोटे छोटे हैंड्स होते हैं, लेकिन आज वो बगैर आस्तीन वाले ऐसे कपड़े हो गए हैं जिनको पहनकर निकलती है लड़कियां। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों। फिर क्या है, शादियों में फिर वही वीडियो, फिर वही क्या है शूटिंग, फिर क्या है ऐसे कपड़े, इसका तो कोई इम्तिहान नहीं। कपड़ों के ऊपर अगर बोलूं तो घंटों लग जाते हैं, कौन कहां फाट के पहनता है, आज कौन सा फैशन है, 8 दिन के बाद फिर वो फैशन रहता ही नहीं है। कहां कहां जिस्म दिखाते हुए अपने कपड़ों को फाट के क्या है पहन रहे हैं, फिर उसको नाम देते हैं फैशन का। फिर इसी तरह बेहयाई का और क्या कहना, अगर जब हम पार्कों में देखते हैं, बसों में देखते हैं, ट्रेन में देखते हैं, या किसी को गाड़ी पे जाते हुए देखते हैं, एक ईमान वाला शर्म हया वाला मर्द हो या औरत हो, उनको देखकर खुद की निगाहें नीचे झुकाना पड़ता है। इतनी बेहयाई के मनाजिर हमको हर जगह देखने को मिलते हैं। कहां है आया, बस में बैठे, ट्रेन में बैठे, बाइक पे बैठे, हर जगह पब्लिक प्लेस में रोमांस करते हुए आज के मुसलमान, बुरखे वालियां भी, गैर मुस्लिमों की बात नहीं कर रहा हूं मैं, बुरखा पहनकर भी ऐसे हरकतें जो पब्लिक में करते हैं, अल्लाह के लिए गौर करना कहां है, कहां है हया। अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों। और इसी तरह मेरी मां बहनों, देखिए बुरखा, आज ये बुरखे को भी क्या कहूं, बुरखा, अब बुरखे पर तो मैं कई मर्तबा बात बोला था, लेकिन आज वही शॉर्ट फिल्म्स में, वही एप्स में बुरखे के ऐसे ऐसे क्या बोलते, हिजाब के फैशंस, हिजाब के डिजाइन्स, स्क्राफ के डिजाइन्स बता बता के मुसलमान बुरखा पहनकर भी बाहया नहीं बेहया रहे, इसकी कोशिश हो रही है। मुसलमान लड़की बुरखा पहनकर भी बेहया बने, इसके लिए तरीके सिखाए जा रहे हैं, कहां पर पिन लगाना, कहीं कहां पर मोड़ना है, कहां पर टाइट फिटिंग करना, कहां पर क्या करना है, ये सारी चीजें सिखाई जा रही हैं। बल्कि उनको देख देख कर, हां सीख सीख कर, फिर वैसी ही मुसलमान लड़कियां बनने की कोशिश करती हैं, बुरखे की ऐसी फिटिंग जैसे कि अंदर का पूरा नक्शा बाहर से नजर आ जाए, ऐसे बुरखे के फिटिंग पहनकर चलती है। बोलने के लिए शर्म आती है मेरी मां बहनों, सुनने के लिए आपको भी शर्म आती होगी, लेकिन जो अमल करते हुए शर्म नहीं आती उनका क्या कहें, जिनको अमल करते हुए शर्म नहीं आ रही। हमारी नौजवान लड़कियां बुरखे की फिटिंग घरों में बना के जाती है, जिनका अंदर का जिस्म का नक्शा पूरा नजर आ जाए, ये कितनी बेशर्म हो चुकी है, क्या बताएं हम। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। फिर इसी तरह कुछ पैसों के लिए, चंद पैसों के लिए ये तमाम मोबाइल के जरिए से, कैसे आजकल वो क्या क्या की एप्स मिलते हैं, उसमें नौजवान लड़कियां आंखों पे क्या है वो मेकअप करके, हाँ भौंरों पे क्या है अलग कलर लगा के, आंखों में काजल लगा के, अलग अलग डिजाइन के वो ऊपर से नोज पीस बांध के मोबाइल निकालते हुए शेरो शायरी पढ़ते हुए, शेरो शायरी पढ़ते हुए, यही इश्क मिजाजी के जहन बनने के बाद ऐसी शायरी पढ़ते हुए एक दूसरे को बोलते हैं, मेरे को फॉलो करो, मेरे को लाइक करो, मेरे को शेयर करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह के लिए गौर करना, ये बेशर्मी नहीं तो क्या है, ये बेहयाई नहीं तो क्या है मेरी मां बहनों। अल्लाह के लिए गौर करना। कपड़ों के ताल्लुक से क्या बताएं, एक गैर मुस्लिम जो बनियन पहनकर निकलती है लड़की, एक मुसलमान लड़की बुरखे की जो फिटिंग बना के निकलती है, दोनों में कोई फर्क नहीं होता, कोई फर्क नहीं होता इसी बेशर्मी। क्यों, सीखे ना वहीं से, जाते हैं ना कॉलेज को, जाते कॉलेज को जाना नहीं मैं ये नहीं बोल रहा, लेकिन इतनी आजादी के साथ जो इनको भेजते हैं, उन्हीं के साथ पढ़ते, उन्हीं के साथ सफर करते, उन्हीं के साथ उठते बैठते, अब उनके साथ डांस करने के लिए भी दिल करता है, उनके जैसे कपड़े पहनने के लिए दिल करता है। वो टी शर्ट पहन के आई, मैं तो टी शर्ट पहन के नहीं जा सकती, लेकिन मैं मेरे बुरखे को भी टी शर्ट जैसा बनाऊंगी। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। इतनी क्या है
बेहयाई और बेशर्मी फैल रही है। फॉलोअर्स शेयर करो, लाइक करो, फॉरवर्ड करो, इतना ज्यादा आप वो लाइक्स देते हुए सुबह शाम खुश होने वाले। हालांकि कुरान निकाल कर देखेंगे, सिर्फ फॉलो करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया तो अल्लाह और उसके रसूल को फॉलो करने का हुक्म दिया। जगह जगह पर या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मुसलमान मर्दों, ऐ मोमिन मर्दों, ऐ मोमिन औरतों, ऐ ईमान वालों, तुम्हें फॉलो करना है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह को फॉलो करना है, अल्लाह के रसूल को फॉलो करना है। आज ये नाचने गाने वाली गंदी औरतों को तुम फॉलो करते हो, ये बेहया बेशरम औरतों को तुम फॉलो करते हो, इनको देखकर इनकी जैसी बनने की कोशिश करते हो, अल्लाह के लिए गौर करना, कल कयामत के दिन क्या जवाब देंगे, क्या जवाब देंगे, अल्लाह के लिए गौर करना। फिर उसके बाद जितना जिना आसान हो गया है आज, ये बेहयाई इतनी फैल चुकी है, जितना जिना आसान हो गया है और ऐसा कर रहे हैं, इसमें तो क्या है, ना कोई उम्र देखता है, ना कोई रिश्ता देखता है, ना कोई बड़ा बचा है, बूढ़ा बचा है, ना कोई बच्चा बचा है। मेरी माँ बहनों, अफसोस इस बात का होता है, जब तहकीक की जाती है उसमें जब कभी मुसलमान का नाम आता है तो रातों की नींदें हराम हो जाती है। आखिर क्यों, आखिर क्यों ऐसे हो रहे हैं हमारे लड़कियां, हमारे लड़के? हम किसी एक को दोष नहीं दे सकते, दोनों बराबर है इसमें, दोनों बराबर है। चाहे अब इसकी वजह को एजुकेशन ले लो, चाहे इसकी वजह माँ बाप की तवज्जो ना होना ले लो, चाहे इसकी वजह इल्म का ना होना, चाहे अल्लाह का डर ना होना, वजूहत कई सारे हैं मेरी माँ बहनों, लेकिन जो हो रहा है वो तो बहुत बुरा हो रहा है, बहुत ही ज्यादा बुरा हो रहा है। और ये जिना भी इतना आम, माएं रो रही है अपने बच्चों को लेकर कि मेरा नौजवान बच्चा मामी के साथ किसी का रिश्ता, हाँ गैर ताल्लुकात, किसी का खलीरी बहन के साथ, किसी की भूपेरी बहन, क्या क्या बताऊं आज, किस किस के साथ क्या क्या कर रहा है। दो तीन बच्चे, चार चार बच्चे होने के बावजूद जिनाकारी करते हुए औरतें और मर्द पकड़े जाते हैं, जब मालूम होती है तो बात तलाक तक नौबत पहुंच जाती है। मेरी माँ बहनों, क्यों इतने बेहया हो गए, क्यों इतने बेशरम हो गए? और इसके साथ साथ, ये बेहयाई बेशर्मी के साथ साथ, फिर ये हुकूमत की तरफ से भी जो फैसले आते हैं वो तो फिर इन लोगों के लिए और भी ज्यादा आजादी मिलने वाली है। सुप्रीम कोर्ट का रिपोर्ट 25 तारीख नवा महीना 2018 को जो फैसला आया, क्या शादी के बाद भी अगर कोई औरत या मर्द जिना करता है तो कोई गुनाह नहीं कानून की नजर में? कानून भी फिर इतनी आजादी दे रहा है, शादी के बाद गैर मर्द के साथ अगर कोई औरत ताल्लुक रख ली, या कोई मर्द कोई गैर औरत के साथ ताल्लुकात रख लिया, अगर पकड़े गया तो इनके ऊपर कोई गुनाह नहीं होगा, हर एक को आजादी है, शादी के बाद भी जिना करने की आजादी। अल्लाह अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों। ये आज के हालात है, हया होती है ना, हया जो निकल जाती है, हया अगर किसी इंसान के अगर जहन से निकल जाती है तो अब वो हर गुनाह करता, बल्कि ऐसे गुनाह कर लेता हैवान से भी बदतर होके गुनाह करता, फिर सोचता कि मैं कुछ भी नहीं करा। भाई हया ही एक ऐसी चीज है, हया ही अगर किसी के अंदर से निकल जाए, शर्म ही अगर किसी के अंदर से निकल जाए, वो हैवान एक जानवर से भी ज्यादा बदतर होके गुनाह भी करता, फिर कुछ भी तकलीफ नहीं होती उसको, वो सोचता है कि मैं कुछ भी नहीं करा, भाई मैं क्या करा। अल्लाह अकबर, अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों। फिर यही बेहया किस्म के लोग जब गुनाह भी करते हैं रातों को, फिर दिन में आके लोगों के सामने बैठ के बोलते हैं, एक दूसरे को बयान करते हैं, दूसरों के सामने लाते हैं कि मैंने क्या किया मालूम है रात को, मैं कितने गर्लफ्रेंड बदला, मैं कितने बॉयफ्रेंड बदला, मैं किस किस को हैंड दे दी, ये करी, वो सब बोल लेते हैं एक दूसरे को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाता हूं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के सब लोग जन्नत में जाएंगे सिवाय मुजाहिरीन के। जब सवाल हुआ अल्लाह के रसूल, ये मुजाहिरीन कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रात को गुनाह करता फिर दिन में सब लोगों को बताता है, ये है जिन्हों, ये लोग जन्नत में नहीं जा सकते। रात को करने वाले गुनाह दिन में फिर सबके सामने बड़े फखर से बोल लेता, मैं ये करा, मैं वो करा, मैं ऐसा करी, मैं वैसा करी। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों। आपको अगर मैं
आजकल के हालात में क्या क्या हो रहा है अगर ये खोल खोल के बताऊं तो कितनी ऐसी चीजें हैं। आप अगर देखेंगे कुछ ही दिन पहले कोची में जो हुआ था, नौजवान स्टूडेंट्स मेडिकल कॉलेज पढ़ने वाले, इंजीनियरिंग करने वाले कॉलेज रोड पे आके फ्लेक्स बना के रोड के अंदर मीडिया को बुला के ये ऐलान करते हैं कि हमारे लिए एक किसिंग डे होना चाहिए, फिर वो सारे मनाजिर बीच रोड पे दिखाते हैं, हम भी ऐसी खुशियां रोड पे मनाना चाहते हैं। कितनी बेहयाई, कितनी बेहयाई, अल्लाह के लिए गौर करो मेरी मां बहनों। मीडिया के सामने एक एक्ट्रेस है जो आती है मीडिया वालों को बुलाकर सबके सामने कपड़े उतार के इंटरव्यू देती है। हमारे अपने बोल रहा हूं मैं, कई दूसरे अमेरिका यूरोप के वाकियात नहीं, सिर्फ तेलंगाना के वाकियात बोल रहा हूं, ये सब यहां पर हो रहे हैं। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। अभी हैदराबाद का वाकया पिछले महीने में ये आया कि कैसी बेहयाई, कैसी बेशर्मी कि एक लड़की जो पढ़ने वाली लड़की है वो क्या कहती है, अपनी सहेलियों के साथ बेटिंग करके शर्त लगा के कि देखो मैं कपड़े उतार के मेरी नंगी तस्वीरें तुम लोगों को भेजूंगी, 10,000 की शर्त लगा के वो अपने नंगी तस्वीरें भेज देती है। फिर कुछ दिनों के बाद उस औरत की, उस लड़की का मोबाइल गुम हो जाता है, उस वक्त जाके वो पुलिस में कंप्लेंट देती है कि मेरा मोबाइल गुम हो गया, उसमें मेरी नंगी तस्वीरें हैं। अल्लाह के लिए गौर करना, वो भी कब देती है, जिसको मोबाइल मिला वो लड़का फिर फोन करके देखता है, उसको टॉर्चर देता है कि देख तेरी तस्वीरें इस मोबाइल में भी मुझे मिल गई, अगर तू मुझे 10,00,000 रुपए देंगी तो तेरी तस्वीरें सेव करके रखूंगा, वरना फेसबुक यूट्यूब पे डाल दूंगा। इतनी बेहयाई मेरी मां बहनों। हैदराबाद का वाकया बता रहा हूं मैं आपको, एक और लड़की का वाकया परसों में, यही पिछले महीने 9वें महीने की रिपोर्ट है कि वो क्या कहती है, बाप खुद अब्बा घर में है, बाप के मोबाइल से अपनी नंगी तस्वीरें उतारकर बॉयफ्रेंड को भेजती हैं। बाप को पता ही नहीं, वो जब खाना खाने के लिए बैठ जाता, जब वो हमाम में नहाने के लिए जाता, उस वक्त मोबाइल लेके अपनी नंगी तस्वीरें अपने बॉयफ्रेंड को भेजती है। बाप को उस वक्त पता चला, जब कभी बाप भी अपना मोबाइल हाथ में पकड़ के व्हाट्सएप लेके बैठा, उस वक्त उसका बॉयफ्रेंड भी उसको जब कुछ तस्वीरें भेजा, उस वक्त हैरान परेशानी से जाके जब पुलिस में कंप्लेंट दिया तो डॉक्टरों ने फिर उन लोगों की काउंसिलिंग कर दी। ये जहन ऐसा क्यों बना, इसको भी फैशन समझा जा रहा मेरी मां बहनों। ये हया नहीं, बेहयाई घर घर तक पहुंच रही है। अब इससे भी बढ़कर क्या होना, जानवर से भी बदतर हो गया आज का इंसान, इतनी बेहया हो गए। अल्लाह के लिए गौर करना, बेहया आदमी, इसलिए मैंने कहा ना, हर गुनाह कर लेता फिर गुनाह करके डरता भी नहीं, हर गुनाह करता जिसके अंदर हया नहीं रहती। मिसाल के तौर पर देखिए, एक तो कपड़े उतारना है, एक तो गंदी बातें बोलना है, एक तो फिर क्या है, देखिए गाली देते हैं, कैसी कैसी गालियां देते जी, आज देखो माहौल में देखो, क्या दीनदार, क्या बेदीन, क्या मुसलमान, क्या गैर मुस्लिम, उनकी गालियां सुने तो कानों में उंगलियां डाल के निकल जाना पड़ता है। वो सुनी हुई गालियों को किसी के सामने बयान करने के लिए हमारी जुबान इजाजत नहीं देती, इतनी गंदी गालियां। छोटे बच्चे, इतनी छोटे छोटे बच्चे, मां बहन की गाली, अभी वो तो LKG और UKG भी नहीं पढ़ रहा, ऐसी गंदी गंदी गालियां दे रहा, मां बहन की गालियां दे दे रहा, इतने बेहया, मां बाप को कोई फिक्र ही नहीं है, गालियां दे देना। और वो गालियां हम जिंदगी में कभी सुने नहीं, ऐसी गालियां अपनी जुबान से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए, अल्लाह ताला बेहयाई को, बेशर्मी को, फिर इसी तरह बदजुबानी और बदकारी को पसंद नहीं करता, पसंद नहीं करता बदजुबानी को अल्लाह ताला। और ये जो बेहया होता ना, वो गालियां देते हुए भी उसको तकलीफ नहीं होती, गंदे अल्फाज अपनी जुबान से निकालते हुए भी मैं गलत कर रहा हूं इसका एहसास नहीं होता, बल्कि उसकी आदत बन चुकी होती है। गालियां देता भी, गालियां खाता भी, गालियां खाते कई लोग, कुछ लोग खर्ज डुबा के भाग जाते, कुछ लोग क्या है चोरी कर लेते, अब उन लोगों के पास आके कितने लोग कितने गालियां देते, कितना मारते, कितना, उसको कुछ भी नहीं होता क्योंकि बेहया बन गया ना, किसी का भी चोरी कर लेता, किसी को भी डुबा के भाग जाता, शराब पी के गटर में सो जाता, कोई शर्म नहीं है, होश में आती है फिर जाता, फिर पीता, फिर सो जाता, कहां है हया। एक ही ऐसी चीज है मेरी मां बहनों जो इंसान को गुनाहों से बचा के रखती है। हर गुनाह से बचना चाहते हो तो अपने आप को पहले हया वाले बनाओ, हयादार बनाओ। हया अगर निकल गई तो जो चाहे गुनाह कर लो, क्योंकि देखिए आज देखते हैं हम लोग क्या है, ये खर्जा डुबा के भाग जाना, मार खाना, जेल को जाना, हाँ गालियां सुनना, गालियां देना, हर चीज, वीडियो के सामने क्या है मेकअप करके घूमना, स्टेज शो में नाचना, ये सब क्या है,
बाहया लोगों के काम है, बेहया लोगों के काम है। हया निकल गई तो ये सब काम करने को दिल करता मेरी मां बहनों। इसके बाद देखिए सबसे पहले, अब आखिरी नतीजे पे पहुंच रहा हूं मैं इस उनवान के, मेरी मां बहनों याद रखना इस बात को। देखिए सबसे पहले जो बेहयाई शुरू होती है, बेहयाई जो निकलती है वो कहां से निकलती है मेरी मां बहनों? सबसे पहले मेरे भाइयों याद रखना इस बात को कि बेहयाई सबसे पहले अगर निकलती है तो वो घर से निकलती है, घर से पहले निकलती, घर से बाद में, फिर वो कॉलेज से, फिर स्कूल से, फिर कहीं से बाद में निकलती, लेकिन सबसे पहले बेहयाई घर से निकलती है। कैसे निकलती भाई? जवान बेटा, जवान बेटी, जवान बहू, बूढ़ा बाप, बूढ़ी दादी, सब बैठे हुए हैं किसके सामने? टीवी के सामने। ऐसे मंजर देखते हैं, ऐसे इमेजेस देखते हैं, ऐसे सीन्स देखते हैं। वो सीन मैं अपनी जुबान से भी बोलना पसंद नहीं करता, तुम्हारे सामने में नहीं बल्कि किसी के सामने भी बोलने के लिए शर्म आती है ऐसे सीन जो देखते हैं। लेकिन ये देखने वालों की शर्म कहां चले गई? ये देखने वालों की हया कहां मर गई? नौजवान बेटा और बेटी को दिखा के बिठा के देखते हैं, नाचने के सीन देखते हैं, कपड़े उतारने के सीन देखते हैं, रात को लेटने के सीन देखते, क्या क्या नहीं देख रहे आज? कहां चलेगी ये देखने वालों की शर्मो हया? घर से निकली सबसे पहले बेहयाई मेरी मां बहनों। बच्चों को अगर अभी से ये इस पर कंट्रोल ना करे तो फिर बड़े होने के बाद ये जो रिपोर्ट में बताया ये फिर हमारे घरों में भी आना मुमकिन है। अगर बचपन से अपने बच्चों को ये बेहयाई के सीन और मनाजिर अपने घर में दिखाना अगर बंद नहीं करे तो बड़े होने के बाद हमारे बच्चे ये नहीं बल्कि इससे भी बदतरीन हरकत कर सकते हैं, इससे भी बदतरीन हरकत कर सकते हैं। हाँ क्या है? पूरा खानदान बैठ के टीवी देख रहा है, पूरा खानदान बैठ के टीवी देख रहा है, हाँ वो गाने सुन रहा है, वो क्या है तस्वीर देख रहा है। फिर इसी तरह घर से भी निकलती, कैसे? नई दुल्हन जब जाती है, उसका इंट्रोडक्शन देखिए, नई दुल्हन जब जाती है ससुराल में तो उसको तारुफ देते हैं, बेटा ये तुम्हारे देवर है, ये तुम्हारे जेठ है, ये तुम्हारे कजिन है, ये तुम्हारे फला है, ये तुम्हारा जेठ का बेटा है, ये फला है फला है। अल्लाह अकबर, क्या बताऊं मेरी मां बहनों, क्या ये बेहयाई नहीं है? ये कैसी बेहयाई है आपको बताऊं मैं? 17, 16 साल, 15 साल के बच्चे, आप मैं 15 साल के क्या कहूं, 12 साल का लड़का, पिछले महीने 8वें महीने की ये अगस्त की महीने की रिपोर्ट है, ईनाडू पेपर में ये आया है, 12 साल का लड़का बेहयाई के पिक्चर्स देखकर 2 साल की लड़की को कत्ल करता है, रेप कर देता है, 12 साल का लड़का। क्या बताऊं, हम क्या समझते हैं? ये जेठ का बेटा जी, कुछ भी नहीं, दोनों मिलके घर में रहते, छोटा बच्चा है ना, 15 साल का लड़का, 17-18 साल का लड़का भाभी को देवर लेके जा रहा, 18 साल का देवर भाभी को लेके शॉपिंग कराने जाता है, भैया दुबई में है, भैया सऊदी में है, माँ बाप को मैके में छोड़ने के लिए देवर भाभी को लेके जाता, जेठ अपनी क्या है भाई की बीवी को बिठा के लेके जाती, जेठ के बच्चों के साथ गाड़ी पे बैठ के जाते, अकेले सफर करते, अकेले घर में बैठ के मजाक कर लेते हैं, तो फिर ये बेहयाई के मंजर हमारे घरों में भी जरूर आएंगे अगर इस बेहयाई को अपने घर से खत्म ना करे तो। अभी हैं आपको कितने, आपको कितने वाकियात ऐसे बताऊं, आज हम बड़ा आसानी के साथ कहते हैं ना, बड़ी आसानी के साथ साली आधी घरवाली जी, आसान है बड़ों को कहना साली आधी घरवाली, पहले से उसको आधी घरवाली बना दिए, जब उसको होश आता है तो आधी नहीं वो पूरी घरवाली बन जाती, उसकी बड़ी बहन से जो रिश्ता होगा ना उसी को तलाक लेके चले जाना पड़ता, अब ये साली पूरी घरवाली बन के रह जाती। ऐसे कई वाकियात हमारे सोसाइटी में, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है, देवर के साथ शादी, बच्चे होने के बाद देवर के साथ शादी करके जिंदा क्या है जिंदगी गुजारने वाली औरतें अभी भी है, मुसलमान औरतें, गैर मुस्लिमों की बात नहीं कर रहा मैं, कहां है हया? अल्लाह के लिए गौर करना मेरी मां बहनों। फिर इसी तरह कजिन्स का बेपर्दा घूमना, कितने लोग घरों में छुपा के रखते हैं ऐसे वाकियात इज्जत के मारे, कजिन्स खलेरी बहन, हलेरी बहन घूम सकते भाई, फुफेरी मुमेरी घूम सकते, अकेले छोड़ दो भाई, कौन पे घूमने जाएंगे, अकेले छोड़ दो पार्कों में जाएंगे, अकेले छोड़ दो कॉलेज में पढ़ने के लिए जाएंगे। अल्लाह के लिए गौर करना ये जो फितने हो रहे हैं, हाँ सिर्फ औरतों से ही नहीं मर्दों बराबर है, मर्दों का हिस्सा भी बराबर है बेहयाई में मेरी मां बहनों।
ये सारे वाकयात सिर्फ औरत ही नहीं कर रही बल्कि औरत के साथ साथ मर्द भी इसमें मुलविस है। और मर्द का तो क्या कहूं मैं, मर्द तो इतना बेहया बन गया है, एक तो जुबान से बेहया, एक तो अमल से बेहया, बल्कि अपने कपड़ों में मैं औरतों को ही दोष न दूंगा बल्कि मर्द भी बराबर का हिस्सा लेता है जो बेहयाई बेशर्मी वाले कपड़े पहनते हुए नजर आता है, घरों में ऐसे कपड़े पहनता है, बोल नहीं सकता मैं आप लोगों को, बाहर निकलता है तो ऐसे कपड़े, मस्जिद में जाता है, मस्जिद में जाता है अपने जिस्म के हिस्सों को जो छुपाना था वो भी नहीं छुपा के चले जाता, इतना बेशरम हो गया है। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों, मर्द भी और औरतें भी, क्या है ये नाइट पैंट जितने भी मर्द पहनते हैं, ये टाइट जीन्स जितने भी पहनते हैं, ये टाइट टी शर्ट जितने भी पहनते हैं, ये छोटे छोटे टी शर्ट और ये नाइट पैंट जो के नीचे लटकते हैं, शर्ट ऊपर लटकता है, इनका क्या कहना, ये कितनी बड़ी बेशर्मी की बात है, कितनी बेहयाई की बात है। अपने बच्चों को सिखाना ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। जब भी अगर किसी लड़के को, चाहे वो जवान हो जाए, चाहे वो शादीशुदा भी हो जाए, लेकिन बेहयाई के मनाजिर देखे, उसको बताना भाई, हम गैरों को क्या बताएंगे, खुद हमारे घर में अगर अमल करने वाला नहीं है लड़का या लड़की, हमारी लड़की कपड़े पहनती है तो जिस्म के कौन से हिस्से नजर आते हैं, हमारे घर में नौजवान लड़का कपड़े पहनता है तो जिस्म के कौन से हिस्से जाहिर होते हैं, ये अगर माँ बाप नहीं बताएंगे तो कौन बताएंगे बताइए। अब वो बेहया नहीं बनेंगी तो फिर क्या बनेंगी। अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हदीस में रिवायत क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कहते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कुंवारी लड़की से भी ज्यादा बाहया थे। आज के मर्दों की तरह बेहया नहीं जो कॉटन के नाइट पैंट पहनकर, छोटे छोटे बनियान पहनकर गली में घूमने वाले नहीं होते थे, कुंवारी औरत से भी ज्यादा हया वाले हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आज नौजवान सिर्फ दाढ़ी की सुन्नत पे अमल हो गया, टोपी की सुन्नत पे अमल हो गया, सुन्नत तरीके की नमाज पढ़ ली है तो बस सुन्नत, अरे कपड़ों में भी तो सुन्नत है ना, कहां है फिर। औरतों को बोलने के लिए बड़ा बोलता, औरत ऐसा बुरखा पहनना, औरत ऐसे कपड़े पहनना, लेकिन खुद कैसे कपड़े पहन के निकल रहा है यही उसको याद नहीं है, खुद हया से रहना यही भूल गया है। अल्लाह के लिए गौर करना अल्लाह मेरी माँ बहनों और मेरे भाइयों। उसके बाद क्या है, एक वाकया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, एक औरत का बेटा मर गया था, है ना, बेटा मर गया था। जब बेटा मर गया, वो औरत जब आई, अपने आप को पूरी तरह पर्दे में लपेट के आई, लोगों ने कहा अरे ये देखो इतना पर्दे में छुप के आई है, हालांकि उसका बेटा मर गया। जब ये सुनने के बाद औरत कहती है मेरा बेटा मर गया लेकिन मेरी हया नहीं मरी, मेरी शर्म अभी नहीं मरी, मेरी हया नहीं मरी, मैं बाहया हूं इसलिए बेटा मर गया, कोई बात नहीं, लेकिन पूरी पर्दे के साथ। आज किसी का एक्सीडेंट हो जाए, मरना तो दूर की बात, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, औरतों को अपना होश नहीं रहता कि वो कौन से कपड़ों में है, कौन से क्या पर्दे में है, कैसा रो रही है, कैसा गिर रही है, कैसा लेट रही है, कितने लोगों के सामने चिल्ला रही, कोई होश नहीं रहता, इतने बेहया हो गए। अल्लाह के लिए गौर करना। इसी तरह एक औरत आई थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जिसको मिर्गी की बीमारी थी, बेहोश हो जाती थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ कराने के लिए आई, अल्लाह के रसूल मैं बीमार हूं, मेरी ये बीमारी है, आप दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि मेरी बीमारी कम हो जाए, शिफा हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, मैं दुआ कर लूंगा और तेरी बीमारी शिफा हो सकती है, लेकिन इससे बेहतर चीज बताऊं, तू इस बीमारी पर सब्र कर ले, अल्लाह इस बीमारी के तकलीफ के बदले तुझे जन्नत देगा, तुझे जन्नत मिलेगी। औरत ने कहा अल्लाह के रसूल ठीक है, मैं बीमारी पर सब्र कर लूंगी, लेकिन एक दुआ कर देना, मैं जब बीमार पड़ती हूं तो मेरे जिस्म पे कपड़ा नहीं रहता, मेरे जिस्म से कपड़ा हट जाता है, इसलिए मेरे जिस्म के कपड़े को क्या है, मेरे सतर के लिए आप अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि मैं बीमार हूं लेकिन मेरे जिस्म से कपड़ा ना हटे। सहाबियात को ये था, फिकर ये थी, बीमारी है कोई मुश्किल नहीं लेकिन मेरी हया बाकी रहे, बीमारी को बर्दाश्त कर लूंगी लेकिन बेहयाई को बर्दाश्त नहीं करूंगी, बेशर्मी को बर्दाश्त नहीं करूंगी। आप खुद सोच सकते हैं मेरी माँ बहनों, हॉस्पिटल्स में,
हमारी मुसलमान औरतों की बेपर्दगी का आलम क्या है, फंक्शन हाउस में बेपर्दगी का आलम क्या है, वही वीडियो शूटिंग निकाल के सबको बताते ना। हाँ भाई, मर्दों का शिक्षण अलग है, औरतों का शिक्षण अलग है, अलग है, लेकिन वीडियो वाला जो आया था वो औरत आई थी या मर्द आया था? वीडियो कैसेट बनने के बाद सिर्फ औरतें देखती है या मर्द भी देखता है? कहां चले गई शर्म, कहां चले गई हया? अल्लाह के लिए गौर करना, दिन ब दिन औरतों के कपड़े कम होते चले जा रहे हैं, दिन ब दिन औरतों के कपड़े पतले होते जा रहे हैं, दिन ब दिन औरतों के कपड़े जिस्म को चिपकते जा रहे हैं, फिर भी अगर शर्म ना आए, फिर भी हया ना आए, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि हम भी ईमान वाले हैं, हम भी सहाबियात के तरीके पर चलने वाले हैं? ये कैसा कह सकते हैं मेरी मां बहनों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, फातिमा से भी ज्यादा इज्जतदार बेटी है आज। पैसा ज्यादा हो गया तो फैशन भी ज्यादा हो गया आज, जिसके पास जितना माल ज्यादा हुआ, हाँ इल्ला माशाल्लाह, अल्लाह बचाए, सबकी बात नहीं करूंगा, लेकिन जितना ज्यादा पैसा उतना ज्यादा कपड़े कम होते जाते हैं, जितना ज्यादा माल आया उतना ज्यादा फैशन बढ़ते जाता है। अरे इज्जत, इज्जत पैसों में है? तुम लखपति बन गए इसमें इज्जत समझते हो? तुम करोड़पति बन गए इसलिए इज्जतदार समझते हो? अरे तुम पूरी दुनिया की सबसे बड़ी मालदार औरत के मालदार के घर में पैदा होने वाली बेटी भी हो, लेकिन फातिमा के मुकाबले में तुम उनके पैर के धूल के बराबर भी नहीं हो। लेकिन वो इज्जतदार बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा क्या कहती है? हया है तो ऐसी हया होना। इंतकाल से पहले कहती है अपने शोहर से, ऐ अली, शोहर से कहती है, जब मेरा इंतकाल हो जाए मेरा जनाजा रात को निकालना, और फिर जनाजे का जिस तख्त पर मुझे लेके जाते हैं उस तख्त को भी दोनों तरफ से क्या है, पैक कर देना, पूरी तरह कवर कर देना, फिर रात को मुझे दफन करना। क्यों, क्यों ये सवाल क्यों हुआ? जब सवाल हुआ कि ऐसा क्यों, तो फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि मुहम्मद की बेटी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में किसी को अपना जिस्म या अपना चेहरा दिखाना जिंदा रहते वक्त पसंद नहीं करी थी, तो वो मरने के बाद उसके कफन को भी कोई देखे ये भी पसंद नहीं करती। मेरी माँ बहनों, ऐसी हाय हाया, ऐसी शर्म है? अल्लाह के लिए गौर करना मेरी माँ बहनों, आज हमारे हालात कैसे हो रहे हैं? काश के हमारे सहाबियात को आइडियल बना के चलने वाले होते तो फिर क्या है, हमारे लिए दुनिया में भी इज्जत और फिर मरने के बाद आखिरत में भी हमारे लिए जन्नत है। आखिर में ये बात भी बताऊं, बेहया बेहया लोगों के आमाल भी अल्लाह ताला कबूल नहीं करता, बेहया लोगों के आमाल अल्लाह कबूल नहीं करता। क्यों? इब्ने माजा की रिवायत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कयामत के दिन एक आदमी आएगा पहाड़ों के बराबर नेकियां लेकर, पहाड़ों के बराबर नेकियां लेकर आएगा, अल्लाह ताला उसे धूल की तरह उड़ा देंगे, जर्रात बनाकर उड़ा देंगे। सवाल हुआ अल्लाह के रसूल क्यों, अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वो अकेले में होते तो अपने लिए हराम चीजों को हलाल कर लेते। गुनाह क्या है? नमाज है, रोजा है, जिक्र है, कुरान है, सब कुछ है, लेकिन कबूल ही नहीं है। वजह क्या है? वजह यह है कि अकेले में होते, कोई देखने वाला नहीं है, कॉलेज में कोई पूछने वाला नहीं है, अम्मी अब्बा तो घर में है, शादी में चले गए, सहेली की शादी के नाम पे अब वहां पर बुरखा उतार के अपना फैशन, अपने बाल खुले, फिर पूरे मेकअप के साथ मर्दों में घूमो, फिर पार्टी के नाम पे कॉलेज के स्टेज शो पे नाचो, डांस करो, कुछ भी करो, देखने वाला तो नहीं है ना। मैं अपने आप को अकेला सिंगल महसूस करने के बाद अगर हराम कामों को हलाल समझ लिया तो समझिए कि उसके तमाम आमाल बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह ऐसे आदमी के नमाजों को कबूल नहीं करने वाला, कबूल ही नहीं होते बेहया लोगों के अमाल। मेरी माँ बहनों, आखिर में दो आयतें सुनाकर अपनी बात को खत्म करो। आयत सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 32, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ला तकरबु जिना, जिना के करीब भी ना जाओ। मेरी माँ बहनों, ये आयतें हमारे बच्चों को सिखाने की जरूरत है, अभी से समझाने की जरूरत है, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं जिना के करीब भी मत जाओ, जिना मत करो, ये नहीं है। अगर अल्लाह ताला ये बोलता है कि जिना मत करो तो फिर दूसरे कई सवाल उठ सकते, ठीक है जिना नहीं कर सकते, लेकिन ये कर सकते क्या, ये कर सकते क्या, शेक हैंड दे सकते क्या, कहीं पर पार्क में किसी को बाजू में बिठा के बैठ सकते क्या, ये सारे सवाल उठ सकते। अल्लाह ताला ने इसलिए ये नहीं कहा कि जिना मत करो, नहीं, बल्कि जिना के करीब भी मत जाओ। पूरे सवाल का एक ही जवाब, जिना के करीब नहीं जाने का मतलब क्या, जिस चीज को देख कर,
जिस बात को सुनकर या बोलकर या जिस अमल को करते हुए तुम्हारे दिल में जिना का ख्याल भी आए, ऐसे तमाम अमालों से अपने आप को दूर रखना। यह है इस आयत का मतलब। क्या है? किसी पोस्टर या पिक्चर को देखने के बाद मेरे दिल में जिना का ख्याल आए तो उस पोस्टर को देखना मेरे लिए हराम। किसी टीवी, किसी फिल्म, किसी सीरियल को देखते हुए मेरा भी ऐसा अगर बॉयफ्रेंड होता, मेरे पास भी ऐसा अगर मर्द होता या औरत होती, यह ख्याल अगर आए तुम्हारे दिल में, तो वो टीवी, वो फिल्म, वो गाना देखना तुम्हारे लिए हराम। कोई शेर व शायरी या फिर कोई वो गाना जिसको सुनकर वो मोहब्बत के कहानियां याद दिलाने वाला, दिल में नए सो वसवसे पैदा करने वाला वो आवाज, चाहे शेर व शायरी की शक्ल में, चाहे वो गानों की शक्ल में, अगर तुम्हारे कानों में पड़े तो फिर वो जिना का ख्याल डाल रहा है। इसलिए ऐसे गानों को सुनना भी हराम, ऐसा न्यूज़पेपर देखना भी हराम जिसके अंदर तस्वीरें देखकर हमारे दिल में ख्याल आ जाए जिना का। कौन सी भी चीज, मेरी मां बहनों मिसालें कई हैं, जिसको देखकर ख्याल आए दिल में, ऐसे तमाम चीजों से अल्लाह ताला रुकने का, बचने का हुक्म देते हैं हम लोगों को। बताऊंगा मैं आपको एक दिन इंशाल्लाह व्हाट्सएप और फेसबुक की कहानी क्या है। अगले फिर इंशाल्लाह कभी अल्लाह ताला ने मौका दिया तो उस उन्वान पर इंशाल्लाह मैं लाऊंगा। आज का नौजवान ये फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए क्या क्या कर रहा है और वो कितनी बड़ी गलती है, इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिले तो। लेकिन याद रखो मेरी माँ बहनों, अल्लाह ताला जिना के करीब भी ना जाने का हुक्म देता है। फिर इसी तरह सूरह नूर आयत नंबर 19 अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, والذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره। तर्जुमा क्या है इसका? जो लोग मुसलमानों में बेहयाई फैलाने की कोशिश करते हैं व्हाट्सएप के जरिए, मेरे को एक आया डायलॉग, एक सीन, एक गाना दूसरे को सेंड करना, एक मोहब्बत का, प्यार और इश्क की शायरी अगर मेरे पास आई तो मेरे पूरे सहेलियों और फ्रेंड्स को ग्रुप्स में शेयर करना, ये फाहिश है, ये गंदी बातें हैं, ये गंदे मनाजिरे हैं, ये इमेजेस को शेयर करना। इसके अल्लाह ताला फरमाते हैं जो लोग मुसलमानों में बेहयाई फैलाने की कोशिश करते उन लोगों के लिए दुनिया में भी आजाब और आखिरत में भी आजाब है, दर्दनाक आजाब। एक हदीस याद आ गई, ये भी याद रख लो, हम सब जानते हैं लेकिन अमल करते वक्त भूल जाते हैं। असल में जानते हैं हम लोग, क्या हमने नहीं सुना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई आदमी कोई गुनाह करता है उसके उस गुनाह को देखकर जितने लोग गुनाह करते हैं उन तमाम लोगों के गुनाह का बराबर पहले जिसने शुरू किया उसको मिलेगा। सबको मालूम है। वही हदीस में अगर नेकी की शुरुआत कोई करता है उसको देखकर जितने लोग नेकियां करेंगे वो सब नेकियों का सवाब इसको मिलता बराबर। तो फिर अब हमारी जिम्मेदारी क्या है? मैं ऐसा कोई गुनाह ना करूं चाहे मेरी ख्वाहिश कितनी भी मुझे क्या है उभारे, मेरे रिश्तेदार कितना भी मुझे फोर्स करे, मेरे सहेलियां कितना भी मुझे बोले, लेकिन मैं वो अमल ना करूं जिसको मेरे को देखकर लोग मुझे फॉलो करते हुए, आज लोगों को ही फॉलो करने वाले हैं ना, अल्लाह के रसूल को तो फॉलो करने वाले बहुत कम है, मेरे अमल को देखकर लोग भी वैसा करना शुरू कर दे, क्या पता कि मेरा ये अमल, मैं कहीं फंक्शन हॉल में कर रही हूं लेकिन मेरे इस अमल को देखकर लोग बाहर भी करना शुरू कर दे, उसका गुनाह मेरे ऊपर उतना ही होगा जो मुझे देखकर शुरू कर दे, चाहे वो मेरी बात, चाहे वो मेरे कपड़े, चाहे वो मेरा मेकअप, चाहे वो कौन सा भी अमल, कोई रस्म, कोई रिवाज, कौन सी भी चीज जो मुझे मेरे घर में देखकर कोई अगर अमल करना शुरू करे उन तमाम लोगों का गुनाह मेरे ऊपर भी होगा। इस बात का एहसास रखना मेरी मां बहनों, इस बात का एहसास रखना मेरी मां बहनों, अल्लाह के लिए गौर करना। उसके बाद कोई हमारा अमल ऐसा ना हो, याद रखो, कोई हमारा इमेज ऐसा ना हो, कोई हमारा फोटो एल्बम, कोई हमारा वीडियो कैसेट, कोई डीवीडी ऐसी ना हो जिसको देखकर क्या, अरे उन्होंच करे हम करे तो क्या मुश्किल है। आज ये देखते ना, उन्होंने मौल साहब है दाढ़ी रख के भी उन्होंने ऐसा करे, हमारा क्या है, भी कर सकते। अरे उन्होंने बयान करने वाले उन्होंने करे तो हमारे लिए क्या है, हम भी कर सकते। ये
तुम्हारा अमल उसके लिए दलील बन गया तो फिर उसका जितना गुनाह होगा तुम्हारे खाते में होगा। याद रखो, इसलिए हर किस्म की बेहयाई से बचने की जरूरत है। हर किस्म के बेहयाई के मनाजिर, चाहे वो रस्म और रिवाजों के नाम पर, चाहे वो पर्दे के नाम पर, बुरखे के नाम पर, कपड़ों के नाम पर, किसी के भी नाम पर हो, अल्लाह के लिए गौर करना। आखिर में एक शेर पढ़ के अपनी बात को खत्म करूंगा कि कहता है शायर क्या कि मैंने देखा है फैशन में उलझकर अक्सर, मैंने देखा है फैशन में उलझकर अक्सर, तुमने असलाफ के गैरत का कफन बेच दिया, तुमने असलाफ के गैरत के कफन बेच दिए, नई तहजीब की बेरूह बहारों के इवज, नई तहजीब की बेरूह बहारों के इवज, अपनी तहजीब की शादाबे चमन बेच दिए। अल्लाह के लिए गौर करना। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सबको, चाहे मर्द हो या औरतें हो, अल्लाह हम सबको बेहयाई से बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको बाहया बना। अल्लाह मुसलमान माशरे से बेहयाई के तमाम आमाल को खत्म कर दे। अल्लाह इस पैगाम को अल्लाह ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने की हम सबको तौफीक अता फरमा। अल्लाह माशरे की इसलाह करने की अल्लाह हम सबको तौफीक दे दे। अल्लाह इस दुनिया में भी इज्जत के साथ बाहया रहते हुए जिंदगी गुजारने की और मरने के बाद आखिरत में भी अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह मिलने की हम सबको तौफीक अता फरमा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।